السلام علیکم اسٹوڈنٹس، پچھلے لیکچر میں ہم نے فارن ایکسچینج کو شروع کیا تھا اینڈ وی ور ٹیکنگ اپ ریٹس آف فارن ایکسچینج. ہم نے کور کیا تھا بڈ، آفر پرائس اور اس کے بعد اسپاٹ ریٹس کی بات ہوئی تھی. آج کے لیکچر میں ہم اس سے تھوڑا سا ایڈوانس کریں گے اپنے ٹاپک کو. اسپاٹ ریٹس کے بعد ہم فارورڈ ریٹس کی بات کریں گے. جس طرح کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اسپاٹ ریٹس جو ہیں وہ فار امیڈیٹ پرچیز آف اور سیل آف فارن کرنسی ہوتے ہیں یا ایکسچینج کرنے میں کرنسیز کے. نارملی ٹو ورکنگ ڈیز آر انوالوڈ ان اسپاٹ ریٹس. جب ہم فارورڈ ریٹس کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو فارورڈ ریٹس جو ہوتے ہیں وہ اسپاٹ ریٹس سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. ڈفرینٹ کیوں ہوتے ہیں؟ بیکاز کہ ہر جو کرنسی ڈفرینٹ کرنسی ہوتی ہے اس پہ ڈفرینٹ ڈپازٹس کا انٹرسٹ ہوتا ہے اور وہی اسی کے حساب سے جو ہے وہ اس کے فارورڈ ریٹس جو ہیں وہ ڈٹرمن کیے جاتے ہیں کہ جہاں پہ ایک کرنسی ویک ہو رہی ہوتی ہے یا ایک دوسری کرنسی جو ہے اس کے وہ اسٹرانگ ہو رہی ہے یا دونوں اسٹیبل اگر رہتی ہیں تو فارورڈ ریٹس جو ہیں وہ کس طرح ڈٹرمن ہوتے ہیں. فارورڈ ریٹس جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں اسپاٹ ریٹس میں اور اس میں جتنی اسپریڈ آتی ہے اسپاٹ اور فارورڈ ریٹ میں دیٹ از ڈیو ٹو ڈیمانڈ اینڈ سپلائی انٹریکشن اینڈ انٹرسٹ ریٹ. یہ دو جو فیکٹرس ہیں ان کے کمبینیشن سے جو ہے فارورڈ ایکسچینج ریٹ جو ہیں وہ کیلکولیٹ کیے جاتے ہیں. نا جسٹ ٹو ایڈ یور انڈرسٹینڈنگ آئی ہیو گاٹ این ایگزامپل ٹوڈے. اس کو دیکھتے ہیں. ایگزامپل ہے آپ کے سامنے اس سلائڈ پہ آئے گی. ریٹس فار پاک روپیز یو ایس ڈالرز آر کوٹڈ ایز فالوز. We are just going to compare local currency, Pakistan, Pak rupees. PKR is Pak rupees and US dollars. The spot rate is 0.16653 and 0.16660. Ye spot rate hai. This means we have to spend 0.16653 dollars in order to get 1 Pak rupee. اب اسی طرح آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ بلو دس لائن وی ہیو تھری ادر لائنز. ون منتھ فارورڈ ریٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ 0.16648 اور 0.16655. یہ ون منتھ فارورڈ ایکسچینج ریٹ ہے. ان دا سیکنڈ لائن یو کین سی کہ ہمارے پاس تھری منتھس کا ایک ریٹ ہے وچ از 0.16632 اینڈ 0.16641. دو پرائسز دی جا رہی ہیں. ایک بڈ پروفٹ پرائس ہے, ایک آفر پرائس ہے, ایک سیل پرائس ہے, ایک پرچیز پرائس ہے ود دی پرسپیکٹو آف فارن ایکسچینج ڈیلر یا جو بھی بینک انوالو ہے. اینڈ ڈاؤن دا لائن دیر از سکس منتھ فارورڈ ریٹ وچ از 0.16606 اینڈ 0.16617. ناؤ دا سناریو از کہ فار ایگزامپل ازیوم دس از جنوری اینڈ ایک پاکستانی کمپنی ہیز ٹو پے $245,000 ٹو اے سپلائر at the end of week 1 of April and want to fix the exchange rate. 3 مہینے کے بعد ایک پاکستانی کمپنی نے ڈالر جو ہیں وہ امریکن کمپنی کو بھیجنے ہیں. Now, at this point, we are just considering forward rates. Forward rates میں ہم صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ اگر 3 مہینے کے بعد ہم نے پیمنٹ کرنی ہے تو کون سا ریٹ اپلیکیبل ہوگا. Now, if we move جو ریٹ آپ کو دیا ہے 0.16632 اور 0.16641, یہ 3 منتھس فارورڈ کے ریٹ ہیں. ناؤ ان دس سیناریو کہ آپ نے اگر 3 مہینے تک کی پیمنٹ کرنی ہے 3 مہینے تک یو ایس ڈالرز میں تو آپ کو جو 3 مہینے کا فارورڈ ریٹ ہے وہ اپلیکیبل ہوگا. اور اس میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ $245,000 ہیں, اگر ہم اس کو ڈیوائڈ کر دیں 0.16632 سے تو ہمیں جو کاسٹ جو پاک روپیز میں آئے گی دیٹ ول بی 14,730,299. سو ہم اس کو یہ کریں گے کہ $245,000 ہیں, اس کو ڈیوائڈ کر دیں گے ریٹ ہے جو 0.16632 کا. اب یو مسٹ ریممبر ہیئر کہ ہم نے یہاں پہ لوور لمٹ سے ڈیوائڈ کیا, جو لوور ریٹ تھا اس سے ڈیوائڈ کیا. دا ریزن بینگ کہ یہ ریٹس جو آپ کو دیے گئے تھے فارورڈ میں یہ یو ایس ڈالرز میں ہیں کہ اتنے ڈالرز ہم سپینڈ کریں تو ایک پاک روپی ہم پرچیز کر سکتے ہیں. اف یو کنورٹ 0.16632
और इसके जो कॉरस्पॉन्डिंग जो हायर रेट है 16641 का, तो यू विल कम टू नो दैट इन इफ दिस दीज टू टर्म्स आर कन्वर्टेड टू पाक रुपीस, तो 16632 जो है दैट विल यील्ड हायर लोकल करेंसी एक्सचेंज वैल्यू. सो दैट्स व्हाई हमने ये लोअर लिमिट जो है वो इस तरह यूज़ की है, एंड इन दिस वे वी कैन यूज़ द फॉरवर्ड रेट्स. वी शैल टेक अप फॉरवर्ड रेट मैकेनिज्म और जो भी इसमें हेजिंग का एक इशू है उसको वी शैल टेक इट इन द लेटर पार्ट ऑफ दिस लेक्चर. सो बताने का मकसद आपको ये था कि स्पॉट रेट्स जो हैं किस तरह उससे ट्रेड करते हैं आप, और फॉरवर्ड रेट्स में किस तरह करते हैं. फॉरवर्ड रेट्स में डिपेंड करता है कि आपके पास ड्यूरेशन कितनी है, उस हिसाब से आपका जो रेट है वो वर्कआउट होगा. थिंग टू बी रिमेंबर इज दैट कि जो फॉरवर्ड रेट्स होते हैं ये किस तरह कैलकुलेट होते हैं, ये किस तरह डिवेलप किए जाते हैं, इसके लिए इसके अंडरलाइंग देर आर टू फैक्टर्स. एक तो डिमांड एंड सप्लाई की बात है फॉर करेंसीज इन्वॉल्व्ड इन द ट्रांजैक्शन. इसी तरह ये जो फैक्टर्स हैं ये डिटरमिन करेंगे फॉरवर्ड रेट्स के, फॉरवर्ड रेट्स ज़्यादा हो रहे हैं कम हो रहे हैं. दिस इज़ बेसिकली अप टू दीज इशूज़. नेक्स्ट टॉपिक इज़ फॉरेन एक्सचेंज रिस्क. एज यू नो के रिस्क जो है वो जिसको हम इन वेरी सिंपल वर्ड्स वी कैन डिफाइन अ वेरिएबिलिटी ऑफ रिटर्न्स. यहाँ पे रिस्क जो है वो वेरिएबिलिटी ऑफ एक्सचेंज रेट है. फॉर एग्जांपल कि आप डॉलर्स और पाक रुपीस की हम बात कर रहे हैं, और अगर आपकी एक ट्रांजैक्शन जिस तरह अभी हमने एग्जांपल ली कि वी हैव टू पे $245,000, और अगर एक्सचेंज रेट में यानी कि पाकिस्तानी करेंसी जो है वो वीक हो जाती है, देन वी हैव टू पुट मोर मनी टू बाय $245,000. और अगर हमारी करेंसी पाक रुपीस अगर स्ट्रांग हो जाती है इन कंपैरिजन विद द यूएस डॉलर्स, देन वी हैव टू स्पेंड लेस मनी टू बाय $245,000. सो ये वेरिएशन जो है ये एक्सचेंज रेट की जो वेरिएशन है जो वेरिएबिलिटी है दैट इज़ नोन एज फॉरेन एक्सचेंज रिस्क. नाउ वी कैन कैटेगराइज द फॉरेन एक्सचेंज रिस्क इनटू थ्री कैटेगरीज, थ्री ब्रॉड कैटेगरीज. फर्स्ट वन इज ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, यू नो एक कंपनी है उसकी डीलिंग जो है वो डिफरेंट करेंसीज में हो सकती है और होती है नॉर्मली इन प्रैक्टिकल बिजनेस. For example, a company is involved in import or export of goods and services. जब आप हम बात करती हैं export की, the company will be getting money in foreign currency. For example, US dollar या euros में या sterling में आपको जो है वो payment आएगी. Now, in case of say imports, a Pakistani company has to pay in foreign currency. उसको foreign currency dollars में payment करनी है जो goods उसने acquire की हैं from abroad, right? A company, a Pakistani company has investment in another country, for example, जो dividend income आ रही है that is in the foreign currency. और a Pakistani company has to pay a dividend to the overseas investors. तो उसके लिए उसको dollar purchase करके उनको definitely देना पड़ेंगे. सो इन्वेस्टमेंट अगर आपने करनी है किसी कंपनी में फॉरेन कंट्री में करनी है देन डेफिनेटली दैट विल बी इन द फॉरेन करेंसी. सो दीज आर द टाइप्स ऑफ ट्रांजैक्शंस इन्वॉल्व्ड एंड द बिगेस्ट एक्सपोजर ट्रांजैक्शन एक्सपोजर सबसे ज़्यादा इसमें होता है. आपकी जो वेरिएशन आ रही होती है रिजल्ट्स में वो ट्रांजैक्शन एक्सपोजर से आ रही होती है. दूसरा जो सोर्स ऑफ रिस्क है फॉरेन एक्सचेंज डीलिंग में दैट इज ट्रांसलेशन एक्सपोजर. नाउ अज्यूम अ कंपनी हैज सब्सिडरीज और ब्रांचेस इन डिफरेंट कंट्रीज. अब उसमें ये है कि जब एक पेरेंट कंपनी की ब्रांचेस हैं डिफरेंट कंट्रीज में, तो अगर एक खास कंट्री में अगर उसकी उस पर्टिकुलर कंट्री की करेंसी जो है वो वीकन हो रही है होम करेंसी के मुकाबले में, तो डेफिनेटली जब वो कंसोलिडेशन करेंगे अपने
रिजल्ट्स की, फाइनेंशियल रिजल्ट्स की कंपाइल करेंगे, कंसोलिडेशन करेंगे, तो डेफिनेटली उस पर भी वो वेरिएशन इफेक्ट हो रही होगी अकाउंट्स में. ट्रांसलेशन एक्सपोजर जो है वो ज़्यादातर इसमें कंसोलिडेशन में इफ़ेक्ट हो रहा होता है. और उसमें ये भी किया जा सकता है कि जो ट्रांसलेशन एक्सपोजर को जो रिड्यूस करने के लिए ये होता है कि आप नेट ऑफ कर लें एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को, जो है वो डिफरेंट तरीके से जो है वो आप एक दूसरे के अगेंस्ट सेट ऑफ कर सकते हैं. उसके बाद तीसरा जो एक्सपोजर है हमारे पास वो इकोनॉमिक एक्सपोजर होता है. इकोनॉमिक एक्सपोजर, इकोनॉमिक रिस्क जो है दैट इफेक्ट द वैल्यू ऑफ द फर्म और वैल्यू ऑफ द कंपनी. उसमें ये है कि आपकी फॉर एग्जांपल विद द एडवर्स मूवमेंट इन द फॉरेन एक्सचेंज आपकी जो फ्यूचर कैश फ्लोज हैं वो जब आप उनको डिस्काउंट करेंगे तो डेफिनेटली उस पर जो एडवर्स इफेक्ट आएगा दैट इज़ नोन एज के इकोनॉमिक एक्सपोजर है वो. और उस पर आप ये देखेंगे कि उस पर भी जो मेजर जिनके सोर्सेज हैं रिस्क के वो एक तो ट्रांजैक्शन से आ रहा है और दूसरा इकोनॉमिक एक्सपोजर से आ रहा है. प्रॉब्लम इन इकोनॉमिक एक्सपोजर इज़ दैट कि इट इज़ डिफ़िकल्ट टू डिटर्मिन इन डॉलर वैल्यू. अनलाइक ट्रांजैक्शन एक्सपोजर के ट्रांजैक्शन एक्सपोजर में यू कैन कैलकुलेट कि जी आपका क्या इफेक्ट आया है. अगर आपकी करेंसी जो है जिसमें आप डील कर रहे हैं अगर वो वीकन हो रही है, अगर वो कमज़ोर हो रही है, डी वैल्यू हो रही है इन कंपैरिजन विद द अदर फॉरेन करेंसी, देन यू कैन फाइंड आउट कि जी हमें क्या जो है वो एक्सपोजर या लॉस का जो है वो डॉलर वैल्यू क्या है. इकोनॉमिक एक्सपोजर में दिस इज़ समथिंग डिफ़िकल्ट टू डिटर्मिन बिकॉज के यहाँ पे जो फ्यूचर वैल्यू है एक तो उसमें भी आपने हमने पढ़ा है कि फ्यूचर वैल्यू में भी डिटर्मिन करने में ज़रा थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, हम उसको एग्जैक्टली नहीं कर सकते, बेसिकली एस्टिमेट्स होते हैं. अब फॉर एग्जांपल कि ए सब्सिडरी इन द कंट्री एक्स हुज करेंसी आई मीन द वैल्यूज अनएक्सपेक्टेडली, एक कंपनी एक सब्सिडरी है और वो एक ऐसे मुल्क में है कि जहाँ की करेंसी डी वैल्यू हो जाती है अनएक्सपेक्टेडली. नाउ इट हैज़ टू इफेक्ट्स ऑन द पेरेंट कंपनी. जो होल्डिंग कंपनी है जो पेरेंट कंपनी है उस पर ऊपर दो इफेक्ट आते हैं. देखें एक तो जितना उस सब्सिडरी ने प्रॉफिट अर्न किया अगर वो उसको रिपेट्रिएट करती है होम करेंसी में तो डेफिनेटली उसकी वैल्यू कम हो जाएगी. दैट इज समथिंग एडवर्स. ऑन द अदर हैंड इफ दैट पर्टिकुलर सब्सिडरी इज यूज टू export the goods to other destinations, other countries, then the export will be cheaper. Us particular subsidiary ki jo ek khas country mein hai jahan pe devalue ho rahi hai currency, usko export mein edge mil jayega. So on one side there is something adverse, on the other side there is something positive, favorable. To ye economic exposure jo hai ये इस तरह वर्क करता है कि इसका जो करेंसी की वेरिएशन आती है एक्सचेंज रेट में वो उसकी वैल्यू को जो है वो इफ़ेक्ट कर रही होती है. अब हम नेक्स्ट जो हमारा इसमें टॉपिक है हम ये देखते हैं कि हम ये डिफरेंट जो एक्सपोजर्स हैं हमारे पास डिफरेंट रिस्क जो हैं उसको हम किस तरह जो है कवर कर सकते हैं. वी शैल टेक अप इन द रिवर्स ऑर्डर. फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू टेक अप ट्रांसलेशन एक्सपोजर कि ट्रांसलेशन एक्सपोजर को हम किस तरह जो है वो एलिमिनेट कर सकते हैं. देखें इसमें जिस तरह आई टोल्ड यू अर्लियर कि हम एसेट्स और लायबिलिटी को जो है वो इक्वलाइज करने की कोशिश करते हैं. फॉर एग्जांपल कि मैं आपको एक ट्रीटमेंट बताता हूँ, आप ये देखें कि दिस ट्रांसलेशन एक्सपोजर कैन बी हैज्ड बाय ट्राइंग टू इक्वलाइज द एसेट्स एंड लायबिलिटी. For example, a group may reduce foreign currency dominated assets if it fears devaluation in that foreign currency, like reducing foreign currency cash and stock levels and increasing liabilities in the local currency. This is one of the way to reduce or eliminate translation exposure. And when foreign currency risk between assets and liability is equal, then translation exposure is eliminated. यहाँ पे ये देखें कि ट्रांसलेशन एक्सपोजर जो है
वो सिर्फ अकाउंटिंग के हवाले से जो है वो इन्वॉल्व हो रहा होता है कि जब आपने एक करेंसी से वैल्यूज उठा के दूसरी करेंसी में रिपोर्ट करनी है तो उसमें जो एक्सचेंज रेट की वेरिएशंस आ रही होती हैं दैट इज टर्म्ड एज ट्रांसलेशन एक्सपोजर और रिस्क. और इसमें हम ये करने की कोशिश करते हैं कि एसेट्स और लाइबिलिटीज़ को मैच करने की या इक्वलाइज करने की कोशिश करेंगे ताकि ये रिस्क जो है ये एलिमिनेट हो सके. इसके बाद हमारे पास जो है वो इकोनॉमिक रिस्क को देखते हैं कि इकोनॉमिक जो हमारा एक्सपोजर है हाउ वी कैन एलिमिनेट और रिड्यूस इकोनॉमिक एक्सपोजर. सबसे पहले इसमें एक चीज़ आ जाएगी डिसेंट्रलाइज्ड या डाइवर्सिफाइड प्रोडक्शन या जो आपकी मेन एक्टिविटीज़ हैं प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ जो हैं उनको आप जो है डिसेंट्रलाइज कर दें. डिसेंट्रलाइज्ड इन द कॉन्टेक्स्ट के यू मे हैव डिफरेंट प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ इन डिफरेंट कंट्रीज़ instead of having a centralized production facility. उससे क्या होगा कि जब आपके पास different countries में आपकी production facilities हैं तो आपकी जो for example कि आप जहाँ से beneficial होगा वहाँ से आप exports कर सकते हैं, ठीक है जी, और जहाँ से आपको beneficial होगा वहाँ पर आप import कर सकते हैं. तो in the sense कि आप इसमें भी जो इकोनॉमिक हमारा जो एक्सपोजर है हम उसको जो है वो रिड्यूस कर रहे हैं. फॉर एग्जांपल इफ़ ए कंपनी हैज़ प्रोडक्शन फैसिलिटी इन द कंट्री हुज एक्सचेंज रेट रिमेन्स स्ट्रॉन्ग इट विल बी डिफिकल्ट फॉर द कंपनी टू एक्सपोर्ट टू द अदर कंट्रीज. वी हैव जस्ट कवर्ड दिस फिनोमेना इन आवर प्रीवियस स्लाइड कि जब एक कंट्री है जहाँ पे एक सब्सिडरी है उसकी करेंसी डीवैल्यू हो जाती है देन एक तरफ लॉस है प्रॉफिट रिपेट्रिएशन में उसको लॉस होगा लेकिन एक्सपोर्ट में उसको फायदा होगा. हेयर इज द ऑपोजिट केस इफ द करेंसी रिमेन स्ट्रॉन्ग और स्टेबल रहती है एक दूसरे कंट्री में तो वहां से एक्सपोर्ट जो है वो डिफिकल्ट हो जाएंगी. कंपेटिटिव एज जो है दैट विल बी रिड्यूस्ड और उसकी वजह से ये है कि जहां पे करेंसी जो है वो वीक हुई है वहां से एक्सपोर्ट किए जाएं और जहाँ पे आपकी करेंसी स्टेबल है वहाँ पे इंपोर्ट्स की जाएं फ्रॉम डिफरेंट अदर कंपनीज अदर सब्सिडरीज इन डिफरेंट लोकेशंस. सो दिस इज नोन एज डिसेंट्रलाइजेशन या डाइवर्सिफाइड प्रोडक्शन फैसिलिटीज. दिस इज एन इफेक्टिव वे टू एलिमिनेट द इकोनॉमिक एक्सपोजर. नाउ मूविंग अहेड वी हैव से फाइनेंसिंग अरेंजमेंट्स फॉर डिफरेंट कंपनीज. अब ये होता है कि आप जब इस तरह की सूरत हाल हो जब आपका डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंट जगह पे आपके बिजनेसेस हों या आपकी प्रोडक्शन फैसिलिटीज़ हों या आपके डिवीजन हो जो भी आपके ब्रांचेस हैं बिजनेस की सो उस वक्त आपको फाइनेंसिंग के लिए भी एक जो है वो थोड़ा सा वर्कआउट करना पड़ेगा. देखें आपको फाइनेंसिंग जो आप अरेंज करते हैं जो आप लोन्स वगैरह लेते हैं वो भी आपको डिफरेंट कंट्रीज से लेने पड़ेंगे. आप एक जगह से जो है फाइनेंसिंग ना लें. इंटरनेशनल बोरोइंग जो है वो दैट विल बी यूज टू हैज द इकोनॉमिक एक्सपोजर. फॉर एग्जांपल एक कंपनी है विच इज़ ऑपरेटिंग इन पाकिस्तान एंड इट हैज़ ब्रांचेज इन 2-3-4 कंट्रीज. अब बोरोइंग जो है वो इस हिसाब से होनी चाहिए कि वो डिफरेंट करेंसीज में आप लें. उसकी क्या वजह है कि फॉर एग्जांपल कि अगर एक करेंसी जो है वो वीक हो रही है तो इट कैन बी पॉसिबल एंड इट मे बी पॉसिबल द अदर करेंसी इज गोइंग स्ट्रॉन्गर. एट द सेम टाइम तमाम करेंसीज जो हैं एक पाक रुपीज़ के हवाले से ना वो स्ट्रांग हो रही होंगी ना वो वीक हो रही होंगी. सो दिस इज़ द वे कि हम जब डिफरेंट करेंसीज में बोरोइंग करेंगे तो उससे ये है कि जो इकोनॉमिक एक्सपोजर है हमारा वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएगा. सो दीज आर द वे टू एलिमिनेट द इकोनॉमिक एक्सपोजर. नाउ द बिगेस्ट एक्सपोजर इज द ट्रांजैक्शन एक्सपोजर एंड वी हैव सेवरल मेथड्स टू हेज और टू एलिमिनेट द रिस्क ऑफ ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. फॉर एग्जांपल कि हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल वी कैन इनवॉइस इन द होम करेंसी.
दूसरी बात लीडिंग और लैगिंग की आ जाएगी, फिर हमारे पास मनी मार्केट हेजिंग है, फिर करेंसी फ्यूचर्स आ जाएंगे हमारे पास. वी हैव डिफरेंट सेवरल वेज टू एलिमिनेट ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. नाउ टू स्टार्ट विद, हमारे पास फर्स्ट है टू इनवॉइस इन द होम करेंसी. देखें, एक सेलर जो है उसके पास ऑप्शंस होती हैं कि वो इनवॉइसिंग जो है वो, फॉर एग्जांपल अगर उसकी होम करेंसी फेवरेबल जा रही है तो ही कैन और शी कैन इनवॉइस इन द होम करेंसी, और इट हैज़ अ चॉइस टू इनवॉइस इन द करेंसी दैट इट हैज़. आई मीन जो आपके पास करेंसी है आप उसमें इनवॉइसिंग कर सकते हैं. अल्टरनेटिवली जो स्टेबल करेंसी है यू कैन यूज दैट फॉर इनवॉइसिंग पर्पजेस. दिस इज़ वन वे टू एलिमिनेट और रिड्यूस, एलिमिनेट तो नहीं कहेंगे हम, रिड्यूस द ट्रांजेक्शन एक्सपोजर. अब कोशिश ये है कि स्टेबल करेंसी जो है उसमें इन्वॉइसिंग की जाए. फॉर एग्जाम्पल कि इफ अ पाकिस्तानी एक्सपोर्टर बिलीव दैट कि पाकिस्तानी करेंसी जो है वो स्ट्रॉन्ग रहेगी, वो स्टेबल रहेगी, वो उसमें डीवैल्यूएशन नहीं होगी, वो अपनी वैल्यू लूज नहीं करेगी ओवर ए पीरियड ऑफ से 2-3-4 months, जहाँ तक कि उसको पेमेंट जो है वो आनी है, तो डेफिनेटली वो यूएस डॉलर्स पे ही अपनी इन्वॉइसिंग करेगा. ऑन द अदर हैंड फॉर एग्जांपल कि अगर एक पाकिस्तानी इम्पोर्टर जो है वो थिंक्स दैट कि पाकिस्तानी करेंसी विल बी डीवैल्यूइंग अगेंस्ट द डॉलर्स, तो वो जो है वो डॉलर्स में इन्वॉइस कर सकता है. या इन केस यहाँ पे एक और भी इशू आ जाता है कि एक इम्पोर्टर है, पाकिस्तानी इम्पोर्टर, वो फील करता है कि डॉलर विल बी वीकनिंग अगेंस्ट द यूरो, सो ही कैन इन्वॉइस इन द यूरो. और जो भी स्टेबल करेंसी है वो उसमें जो है वो इन्वॉइसिंग कर सकता है. सो इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा ये होगा कि जो एडवर्स मूवमेंट से आपको जो आपकी सेल प्रोसीड में रिडक्शन आनी है वो ख़त्म हो जाएगी. फॉर एग्जांपल मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल देता हूँ. एज्यूमिंग दैट डॉलर पाक रुपी डॉलर पैरिटी इज 60 रुपीज़ पर डॉलर एट द मोमेंट, राइट. एक इम्पोर्टर है, पाकिस्तानी इम्पोर्टर, जिसने कि $100,000 की पेमेंट करनी है से आफ्टर 2 months. नाउ इफ अ पाकिस्तानी एक्सपोर्टर बिलीव दैट पाक रुपी विल डी वैल्यू अगेंस्ट द डॉलर, दैट मीन्स डी वैल्यू का मतलब ये है कि वी हैव टू पुट मोर मनी टू बाय वन यूएस डॉलर, एंड वी अज्यूम के एक महीने के बाद जो है वो डॉलर जो है वो 61 का हो गया. 2 महीने बाद जो ट्रांजेक्शन डेट है वहाँ पे 61 का हो जाता है डॉलर. नाउ टू बाय $100,000 पहले हमें चाहिए थे 6 मिलियन, यानी कि 100,000 मल्टीप्लाइड बाय 60 इज इक्वल टू 6 मिलियन. नाउ वी हैव टू पे से 100,000 मोर, दैट इज 6.1 मिलियन. नाउ यू कैन सी कि ये दिस इज द इफेक्ट ऑफ फॉरेन एक्सचेंज वेरिएशन. कि अगर आपका 1 रुपये का जो, ऑल दो इट्स अ बिग वेरिएशन बट जस्ट टू एड योर अंडरस्टैंडिंग, कि हमने एज्यूम किया कि 61 का डॉलर हो गया, तो यू कैन सी कि वी हैव टू स्पेंड 100,000 मोर टू बाय $100,000. सो इस चीज़ को ऑफसेट करने के लिए हम ये करते हैं कि जो इन करेंसी की जो इनवॉइस है हम उसको उसमें डील करते हैं जो कि स्टेबल रहती है. दैट्स वाई कि अगर जो है पाकिस्तानी जो इम्पोर्टर है वो अगर डॉलर्स में इन्वॉइस करेगा तो डेफिनेटली उसको ज़्यादा फ़ायदा होगा इसमें. ये तो आपका एक इन्वॉइसिंग की का मैकेनिज़म है कि हम इन्वॉइसिंग को किस तरह यूज़ कर सकते हैं टू रिड्यूस आर फॉरेन एक्सचेंज ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. नाउ ऑन द अदर हैंड वी हैव अनदर मेथड ऑफ लीडिंग एंड लैगिंग. लीडिंग एंड लैगिंग का मतलब ये है कि वी हैव टू पे द इन्वॉइसेस, द इन्वॉइस अमाउंट. फॉर एग्जांपल पेमेंट की जब बात आ रही है कि जब एक करेंसी जो है वो डी वैल्यू होने का आपको एक एंटिसिपेट कर रहे हैं कि दिस विल डी वैल्यू,
डी वैल्यू का मतलब यही है कि आपका एक्सचेंज यू हैव टू पुट मोर मनी टू बाय द करेंसी इन कंपैरिजन ऑफ योर लोकल करेंसी. जिस तरह हम डॉलर और यू पाक रुपीस की बात कर रहे थे कि डी वैल्यू का जब अंदेशा हमें कि पाक रुपी विल बी 61 पर वन डॉलर, तो हम ये कर सकते हैं कि हम ने अगर पेमेंट करनी है तो हम उसकी ड्यू डेट से पहले कर दें. दिस इज़ नोन एज लीडिंग. पेमेंट हैज़ नॉट फॉलन ड्यू बट वी आर पेइंग. हमें पता है कि पाक रुपीज विल बी डी वैल्यूइंग अगेंस्ट द डॉलर विद इन नेक्स्ट टू मंथ्स एंड वी हैव टू मेक अ पेमेंट आफ्टर टू मंथ्स, सो वाई नॉट टू मेक राइट इट नाउ. अगर फॉर एग्ज़ाम्पल आप ये देखें कि 100,000 डॉलर की बात है, ठीक है, और अगर हम उसको दो महीने बाद करेंगे देन वी हैव टू स्पेंड 6.1 मिलियन, और अगर अभी कर देंगे हम उसकी पेमेंट तो दैट इज़ ओनली 6 मिलियन. नाउ पुटिंग इट ऑन द अदर वे राउंड कि अभी फॉर एग्जाम्पल विद इन वन वीक टाइम वी हैव टू पे $100,000 एंड वी एंटिसिपेट दैट कि डॉलर विल वीकन अगेंस्ट द पाक रुपी, और ये एंटिसिपेशन है हमारी कि डॉलर वीकन का मतलब है कि फॉर एग्जाम्पल एक्सचेंज रेट विल मूव डाउन फ्रॉम 60 to say 59. नाउ इन दिस केस आप ये देख रहे हैं कि हमारे पास 59 की अगर हम बात कर रहे हैं देन वी हैव टू पुट लेसर मनी टू बाय $1. और इस सिनारियो में हमें क्या चीज सूट कर रही है, जस्ट टू डिले द पेमेंट. वी आर एंटिसिपेटिंग कि ये एक्सचेंज रेट जो है वो हमारी फेवर में आएगा, तो हमने अगर वीक टाइम के बाद पेमेंट करनी है देन वी कैन पुश इट अहेड. हम इसको से एक महीने के बाद पेमेंट कर देंगे बिकॉज हमारा जो एक्सचेंज रेट है दैट विल बी डाउन टू 59 विद इन से 4-5 weeks. सो दिस इज नोन एज लैगिंग, टू डिफर द पेमेंट. सो दिस इज अनदर वे टू रिड्यूस द एक्सचेंज रेट रिस्क जो ट्रांजैक्शन में आ जाता है, कि आपने पेमेंट्स को जो टाइमिंग है उनको आप चेंज कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर एंटिसिपेशन ऑफ द एक्सचेंज रेट. इसके बाद जो है हमारे पास मैचिंग रिसीट्स एंड पेमेंट्स. एक कंपनी जो है सिर्फ वो एक्सपोर्ट ही नहीं कर रही होती, वो इंपोर्ट भी कर रही होती है. ना सिर्फ के दैट इज इन्वॉल्व्ड इन इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट बट देर आर सर्टन अदर ट्रांजेक्शन एज वेल गोइंग कॉन्करेंटली इन फॉरन करेंसी. फॉर एग्जाम्पल रिसीविंग एंड पेमेंट ऑफ डिविडेंड्स एंड से इन्वेस्टमेंट जो हो रही है आपकी. सो उसमें हम ये करते हैं कि जो फॉरन एक्सचेंज ट्रांजेक्शन रिस्क होता है उसको हम हेज कर रहे होते हैं, उसको हम ऑफसेट कर रहे होते हैं अगेंस्ट द रिसीट्स एंड पेमेंट्स. फॉर एग्जाम्पल एक कंपनी है, उसने US को एक्सपोर्ट करनी है और उसने इट हैज टू बाय सम रॉ मटेरियल फ्रॉम यूरोप. नाउ दीज टू ट्रांजैक्शंस इन्वॉल्व रिसीविंग ऑफ फॉरेन करेंसी एंड पेमेंट इन फॉरेन करेंसी. व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट एक्सपोर्ट्स देन पाकिस्तानी एक्सपोर्टर विल बी receiving income in US dollar from United States and that particular foreign currency can be used to pay the import bill for the goods to be imported from Europe. So this is known as matching of receipts and payments. Isme aapka jo variation hai wo offset ho rahi hai aur isi offset pe aap jo hai वो आपको जो ट्रांजैक्शन रिस्क है वो आपका एलिमिनेट हो रहा है. और अगर एलिमिनेट नहीं हो रहा तो बिल्कुल बहुत सब्सटेंशली जो है वो आपका एक्सचेंज जो वेरिएशन है रिस्क है जो वो काफ़ी हद तक सिग्निफिकेंटली रिड्यूस हो रहा है. फॉर एग्जांपल अ कंपनी विल रिसीव $1 million ड्यूरिंग द नेक्स्ट क्वार्टर एंड विल नीड टू पे $1.2 million इन द सेम पीरियड. Then the net exposure will be $200,000. जो भी आपने net किया है उसमें आप सिर्फ वही आपके पास exposure रह जाएगा receipts and payment की. इसमें example में आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि $1 million की अगर आपकी जो है वो से receipt है और
यू हैव टू पे 1.2 मिलियन डॉलर, तो आपका जो नेट एक्सपोजर रह जाता है वो 200,000 डॉलर्स का रह जाएगा. और बाज़ का ये नहीं हो सकता कि एग्जैक्टली वो मैच कर जाए रिसीट्स एंड पेमेंट, लेकिन ये है कि काफ़ी हद तक वो जो है 1.2 मिलियन डॉलर और 1 मिलियन डॉलर में काफ़ी हद तक जो सब्सटेंशियल अमाउंट है फॉरेन एक्सचेंज की वो कवर हो रही है. और थोड़ा सा जो रिस्क है, देर आर सम अदर वेज टू हैज दैट पर्टिकुलर रिस्क जो कि 200,000 का हमारे पास रह गया. दीज वर थ्री बेसिक थे ट्रांजेक्शन एक्सपोजर को हैज करने के लिए या रिड्यूस करने के लिए. अब हमारे पास जो मेजर आइटम आ रहे हैं इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ ट्रांजेक्शन एक्सपोजर रिस्क को मैनेज करने के लिए, हेजिंग फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स. फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं ये भी इसीलिए किए जाते हैं कि फॉर एग्जांपल कि वी आर एंटिसिपेटिंग दैट, यानी कि वी आर एंटिसिपेटिंग अ पेमेंट इन से थ्री मंथ्स टाइम एंड वी बिलीव दैट देयर विल बी एडवर्स एक्सचेंज रेट वेरिएशन, तो वी हैव टू डू समथिंग इन ऑर्डर टू अवॉइड दैट एडवर्स वेरिएशन फॉरन एक्सचेंज. सो दिस इज़ नोन एज हेजिंग, कि हम जो स्पेकुलेट कर रहे हैं, इनको एंटिसिपेट कर रहे हैं लॉस, उसको हम किस तरह जो है वो इस वक्त जो है वो कवर कर सकते हैं. फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में है कि मेकिंग एन इन्वेस्टमेंट टू रिड्यूस द रिस्क ऑफ एडवर्स प्राइस मूवमेंट इन एन एसेट. नॉर्मली अ हेज कंसिस्ट ऑफ टेकिंग एन ऑफसेटिंग पोजिशन इन अ रिलेटेड सिक्योरिटी सच एज फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट. यानी कि ऑफसेटिंग पोजिशन की बात हो रही है, कि पुटिंग इट वेरी सिंपल वर्ड्स, कि आप अपनी सेल को परचेज के साथ ऑफसेट कर रहे होते हैं, आप अपनी परचेज को सेल के साथ ऑफसेट कर रहे हैं एज अ मीन ऑफ अवॉइडिंग एडवर्स fluctuation in foreign exchange. Using this method we can fix the exchange rate now for a future transaction of the needed currency, because spot rates are changing every day and fixing the exchange rate for future date now reducing the risk to significant extent. A forward contract is binding upon the both parties, currency dealers and a company or a client. Forward contract ki baat ho rahi hai. फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट एज ए मीन ऑफ हेजिंग अगेंस्ट द एडवर्स फ्लक्चुएशन ऑफ फॉरेन करेंसी, कि उसमें हम ये करते हैं कि हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में जा रहे हैं, आज के दिन बैठ के हम 3 महीने बाद के डॉलर रेट पे हम परचेज कर रहे हैं, उसको फिक्स कर रहे हैं ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो हम लॉस को अवॉइड कर सकें. फॉर एग्ज़ाम्पल, छोटी सी इसमें मिसाल मैं आपको दूंगा पाक रुपये और डॉलर के हवाले से. देखें, अगेन assuming दैट द डॉलर पाक रुपी पैरिटी इज 60 रुपीज़ पर डॉलर राइट नाउ, एंड वी हैव टू पे 100,000 डॉलर्स टू से अ ट्रेडर इन यूनाइटेड स्टेट्स आफ्टर 2 मंथ्स. हमें एक US ट्रेडर को 100,000 डॉलर देने हैं 2 महीने के बाद, और वी फियर दैट पाक रुपी विल डिवेल्यू अगेंस्ट द डॉलर एंड द एक्सचेंज रेट वुड बी मोर देन 60, एंड वी हैव टू पे से मोर देन 60 रुपीज़ टू बाय 1 US डॉलर. अब यहाँ पे देखें कि अगर हम ये एंटिसिपेट कर रहे हैं कि जी डॉलर जो है वो स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, पाकिस्तानी करेंसी वीकन हो जाएगी, तो हम आज बैठ के से जो कि जी हमें After 2 months, we need to say buy $100,000. यानी कि हमने पे करनी है, then we have to buy the dollars, and जो हम dollars खरीदेंगे we will use that particular US dollar amount to pay the United States dealers or a vendor. आज बैठ के हम उसे नेगोशिएट करेंगे, वो आपको से फॉर एग्जांपल रेट दे देता है कि जी 60.50 का रेट है. हमने तो इस वक्त ट्रांजैक्शन कर ली एंड दैट बिकम्स बाइंडिंग ऑन बोथ द पार्टीज, कि हमने आपसे डॉलर बाय करने हैं आफ्टर 2 मंथ्स एट 60.50. अब यहाँ पे दोनों तरफ आप जा सकते हैं, आपको लॉस भी हो सकता है, आपको एक्सचेंज प्रॉफिट भी हो सकता है.
फॉर एग्जाम्पल कि आफ्टर द टू मंथ मंथ्स पीरियड द स्पॉट रेट्स आर 60.75 रुपीज पर डॉलर. आपने नगोशिएट किया हुआ है 60.50 में, स्पॉट रेट ज्यादा है. नाउ देयर इज अ बेनिफिट आपका, अगर आप ये हेज ना करते, आप इफ यू डोंट एंटर इनटू अ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, देन देयर वाज अ सर्टेन लॉस. लॉस क्या था कि आपको 50 पैसा पर डॉलर आपको जो है वो लॉस हो जाना था. आपका जो एक्सचेंज रेट था उस वक्त व्हेन यू एंटर्ड द ट्रांजैक्शन वहां पे 60 था, और टू मंथ्स बाद आफ्टर टू मंथ्स इट वाज 60.50. सो यू हैव टू स्पेंड 50 पैसा पर डॉलर मोर, इन अदर वर्ड्स 50,000 जो है वो आपको ज्यादा कॉस्ट करना था. दैट इज अ ट्रांजैक्शन एक्सपोजर. ठीक है, अब अगर आपने हेज कर लिया उसको 60.50 पे, बट द रेट टर्न टू बी 60.75, तो अगेन आपको 25 पैसा पर डॉलर का प्रॉफिट हो गया. कहाँ लॉस हो रहा था आपको और कहाँ अब ये प्रॉफिट में आ गई बात. बट ऑन द अदर हैंड, इफ योर एंटिसिपेशन और स्पेकुलेशन वॉज इन करेक्ट और योर एस्टिमेशन वॉज इन करेक्ट, आपकी एस्टिमेशन थी कि पाक रुपी विल वीकन अगेंस्ट द डॉलर, लेकिन वो स्ट्रेंथन हो गया, वो उसने स्ट्रांग हो गया डॉलर के अगेंस्ट, एंड आफ्टर द टू मंथ द स्पॉट रेट वॉज 59.50. नाउ यू हैव टू बाय डॉलर एट 60.50 एज पर द टर्म ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, जो कि आपने उससे किया था डीलर के साथ. नाउ इन दिस केस द डीलर इज ऑन द फाइनेंशियल बेनिफिट, उसको फायदा हो गया एंड यू आर इनकरिंग लॉस. So that's why whenever you are entering forward contract, you must have a good future vision or future calculation or anticipation. Aapki zara, you must have very strong anticipation. Ki kaun si jo currency hai wo weaken hogi aur kaun si jo hai wo strengthen hogi. Because ke aapne isi example mein agar aap dekh lein ki 100,000 ki dollar amount pe hame ek taraf jo hai wo से 25,000 का प्रॉफिट भी हो सकता है और दूसरी तरफ हमें 100,000 का लॉस भी हो सकता है. सो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में ये चीज़ जो है ये आपको ज़रूर देखनी है. नाउ आई वुड लाइक टू रीड अ स्लाइड एज वेल, ताकि आपको थोड़ा सा और इसका एग्जांपल एक मिल जाए और आपको इशू की अंडरस्टैंडिंग ज़्यादा हो जाए. हेजिंग इज बेस्ड ऑन द अजम्पशन और एस्टिमेट दैट इट विल बी एक्सपेंसिव टू पे US डॉलर्स इन 3 months टाइम बिकॉज ऑफ द फैक्ट दैट पाक रुपी विल बी वीकनिंग अगेंस्ट US डॉलर. देयरफॉर अ कंपनी एंटर्स इनटू कॉन्ट्रैक्ट टू बाय X डॉलर आफ्टर 3 months एट एन एक्सचेंज रेट ऑफ 60 पर US डॉलर डिसाइडेड नाउ. एट द मैच्योरिटी डेट बोथ पार्टीज हैव टू ऑनर देयर रिस्पेक्टिव कमिटमेंट्स ऑफ बाइंग एंड सेलिंग द डॉलर एट एग्रीड रेट्स. जो भी आपने एग्रीड रेट है आपका, यू हैव टू ऑनर दैट ऑब्लिगेशंस. कि आपने अगर एंटर किया है वट एवर द स्पॉट रेट इज एट द टाइम ऑफ से मैच्योरिटी ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, आपको रिगार्डलेस ऑफ दैट आपको वो पे करना है. यही चीज़ जो मैंने स्लाइड में अभी आपके सामने पढ़ी है, ये इसी चीज़ को मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि आपको जब फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट में जब आप एंटर होंगे, देन यू हैव you must have a very careful estimation of future because you have to honor your commitment. aap ye nahi keh sakte ki ji ye to rate jo hai ye to adverse ho gaya to hum isko honor nahi karenge, nahi ye aapko karna hai. so ye cheez jo hai ye aapki aa jati hai hedging ke context mein. forward contracts ke baad hum money market hedging ki baat kar rahe hain. money market it's a big market, isme bahut se financial institutions or bank involved ho rahe hote hain, and we can use money market as well to hedge against the transaction exposure, and money market hedging can produce the same result as forward contracts. yahan pe bhi jo forward rates jo hain, jis tarah maine aapko bataya, wo kis tarah determine ho rahe hote hain, wo
basically these are derived from the spot rate using interest rates on different currencies. और इसमें हम जो है वो hedging जो है वो कर सकते हैं against the transaction exposure. यहाँ पे दो scenarios होते हैं basically a company के लिए. Either a company is to receive money in foreign currency or it has to pay its bill or obligation in foreign currency. Receipts and payment की बात हो रही है. There are two different situations. Now we can take up each situation individually. For example, के एक कंपनी है उसको कुछ फ्यूचर इनकम आनी है फॉरेन करेंसी में. बिल्कुल वही सिनारियो है कि एक पाकिस्तानी कंपनी इज़ रिसीविंग सम मनी और विल बी रिसीविंग सम मनी फॉरेन एक्सचेंज इन फ्यूचर. अब उस चीज़ को हम किस तरह उसमें जो ट्रांजैक्शन जो वेरिएशन आएगी एक्सचेंज रेट में उसको हम किस तरह हेज कर सकते हैं यूजिंग मनी मार्केट. अब यहाँ पे एक चीज़ बताऊँ कि व्हाट इज़ आर पर्पस टू एंटर इनटू मनी मार्केट हेजिंग. पर्पस क्या है? टू एलिमिनेट द एडवर्स फ्लक्चुएशन ऑफ एक्सचेंज रेट बाय फिक्सिंग द एक्सचेंज रेट. हम इस वक्त बैठ के जो है वो फ्यूचर का जो रेट होगा उसको फिक्स कर सकते हैं यूजिंग मनी मार्केट. अब हेज जो है वो हम क्रिएट करेंगे, उसमें हम ये करेंगे कि जो हमारे पास रिसीट आनी है हम उसको देखते हुए अगर तो उसमें कोई हमें एडवर्स वेरिएशन नज़र आ रही है, फॉर एग्जांपल कि हमने डॉलर जो है वो रिसीव करनी है और अगर हमें यानी कि हमारी एंटिसिपेशन जो है जो एस्टिमेट ये है कि डॉलर जो है वो वीक हो जाएगा, तो हम उस चीज़ को उस रिस्क को कवर करने के लिए जो है वो हेज क्रिएट करेंगे. किस तरह? हेज विल बी क्रिएटेड बाय फिक्सिंग द वैल्यू ऑफ इनकम नाउ इन द लोकल करेंसी. लोकल करेंसी में हम एक्सचेंज रेट जो है वो फिक्स करेंगे. किस तरह करेंगे? लेट्स सी, एक स्लाइड देखते हैं. वी कैन डू इट बोरो नाउ इन फॉरेन करेंसी द सेम दैट द कंपनी विल रिसीव इन फ्यूचर डॉलर. इन दिस केस द मैच्योरिटी ऑफ बोथ लोन एंड रिसीट शुड बी द सेम. यानी कि आप ये देखें कि जो आप बोरो कर रहे हैं आपको डॉलर्स मिलने हैं आफ्टर से टू मंथ्स, आप उनको आज बोरो कर लेते बैंक से या किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से आप बोरो कर लेते हैं, ठीक है. अब ये देखें कि जब आप आज बोरो कर रहे हैं फॉर द सेम पीरियड, टाइम पीरियड उसमें उतना ही होना चाहिए. अगर आपके पास फॉरेन करेंसी दो महीने की आनी है तो आप जो अभी जो आप बोरो कर रहे हैं तो वो भी शॉर्ट टर्म के लिए बोरो कर रहे हैं आप, ठीक है. तो जब वो आपकी रिसीट आ जाएगी 100,000 दैट विल बी यूज टू पे ऑफ द लोन. नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट? द लोन प्लस इंटरेस्ट ऑन फॉरेन करेंसी लोन शुड इक्वल द अमाउंट ऑफ फॉरेन करेंसी फ्यूचर रिसीट. यानी कि अगर फॉर एग्जांपल 100,000 डॉलर्स आ रहे हैं आपके पास, सो यू डोंट नीड टू बोरो 100,000 डॉलर्स राइट नाउ. आपको इतने डॉलर्स बोरो करने हैं कि उन पे अगर दो महीने का इंटरेस्ट पड़ जाए तो फिर वो 100,000 बन जाए. यानी कि व्हेन यू हैव टू पे बैक द लोन तो प्रिंसिपल प्लस द इंटरेस्ट शुड इक्वल 100,000 डॉलर्स, ताकि एग्जैक्टली वो जो है वो आपका ऑफसेट हो जाए. उसके बाद हमारे पास क्या है कि when the foreign currency receipt hit the account loan will be paid off. जब भी आपके पास दो महीने इस यहाँ पे जो maturity matching है that is of particular importance, कि आपकी जो receipt की date है उसी date को आपने loan pay off करना है. maturity date जो है वो same होनी चाहिए. जिस दिन receipt आएगी उसी दिन loan जो है वो pay off हो जाएगा. The foreign currency loan can be converted to local currency immediately and may be put into a short-term deposit to earn the interest. अब एक तो सिनारियो ये हो गया कि हमने बोरो किए डॉलर्स और इतने डॉलर्स बोरो किए कि वो रिसीट के साथ मैच कर जाएं. अब व्हाट टू डू विद द
बोरोड मनी जो आपने लोन लिया है डॉलर्स में उसका आप क्या करेंगे? देर आर टू वेज टू यूटिलाइज दैट पर्टिकुलर लोन. वन इज टू यूटिलाइज विद इन द बिजनेस, बिजनेस के अंदर आप उसको यूटिलाइज कर सकते हैं, और अल्टरनेटिवली यू कैन पुट दैट अमाउंट टू अ शॉर्ट टर्म डिपॉजिट. आप उसको शॉर्ट टर्म डिपॉजिट में जो है वो इन्वेस्ट कर देते हैं जस्ट टू अर्न इंटरेस्ट ऑन दैट मनी. सो नाउ मूविंग अहेड, ये एक हमारा सर्कल बन रहा है, उसमें ये होता है कि आपका जो इंटरेस्ट इनकम होगी डेफिनेटली वो भी आपके जो से एक पॉजिटिव साइड पे जा रही है, वो भी दैट इज एडिंग सम वैल्यू टू द ऑर्गेनाइजेशन. अब यहाँ पे एक छोटी सी एग्जांपल है हमारे पास, उसको देखते हैं कि हम मनी मार्केट को किस तरह यूज़ कर सकते हैं अपनी हेजिंग में. एग्जांपल क्या है कि पाकिस्तानी कंपनी एक्सपोर्ट्स US $1 million गुड्स टू अ कस्टमर इन यूनाइटेड स्टेट विद अ पेमेंट टू बी रिसीव्ड आफ्टर 3 months. नाउ द सिनेरियो इज आफ्टर 3 months पेमेंट. नाउ करंट स्पॉट रेट इज US डॉलर ऑफ पाक रुपीज इज 60.1234 एंड 60.1599. नाउ वी हैव 3 months इंटरेस्ट रेट्स ऑन डिपॉजिट्स एंड ऑन लोन्स पर एनम. दीज आर पर एनम रेट्स. ऑन पाक रुपीज वी हैव 3.55 ऑन डिपॉजिट्स एंड 4.45 ऑन लोन. And on US dollars, the deposit rate is 3.15 and loan is 4.52. How can a firm establish a money market hedge? Now, this is the scenario कि आपकी एक company जो है उसने export की है, वही scenario वही है कि we have to receive foreign currency payment. तो ये scenario जो है इसमें exchange rate fix करना है हमने, कि हमें कोई एडवर्स जो फ्लक्चुएशन है बिटवीन पाक रुपीस एंड US डॉलर्स वो हमें हिट ना करे. अगेंस्ट दिस पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन वी हैव टू हैज यूजिंग मनी मार्केट. इस एग्जांपल को इंशाल्लाह इसका सॉल्यूशन जो है वी शैल टेक अप इन आवर नेक्स्ट लेक्चर. उस वक्त तक के लिए आप तैयारी करें इस चीज़ की. जो आज का लेक्चर था पर्टिकुलरली ये फॉरेन एक्सचेंज का, दैट इज़ अ वेरी डिफ़िकल्ट इशू, और ये एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड सा टॉपिक है. इसकी तैयारी करें, ट्राई टू अंडरस्टैंड कि फॉरेन एक्सचेंज की जो फ्लक्चुएशन होती है एडवर्स कौन किस तरह होती है और फेवरेबल किस तरह होती है. यू नीड लॉट ऑफ प्रैक्टिस ऑन दिस साइड. इंशाल्लाह वी शैल सी ईच अदर इन द नेक्स्ट लेक्चर 39. टिल देन अल्लाह हाफिज़.